बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम रेहान। रेहान, आपका टाइपिंग का पहला टेस्ट है? हाँ जी। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर लैथम। क्रिस्टोफर लैथम। शाबाश, ठीक है जी, स्टार्ट कर दें, लिखना स्टार्ट कर दें। वेरी गुड। यस, शाबाश। यस, ये स्कोर दिखाएं। वेरी गुड, वेरी वेरी गुड, शाबाश। आपका स्कोर है 54। शाबाश यार, वेरी गुड। इस हिसाब से आपके 50 से चूँकि ऊपर नंबर हैं तो लिहाजा आपको पूरे नंबर 25 में से 25 दिए जा रहे हैं। शाबाश।